अस्सलामुअलैकुम। ये दोनों बकरे नागपुर में अवेलेबल है। ये इसकी हाइट 35 to 36 के बीच में होंगी। ये बकरा फॉर सेल है। इसका बर्थडे ये 4 दांत पे है और इसका वज़न 55 to 60 अब ही होगा। मैं कम ही बता रहा हूँ, आप वेट कराने के बाद पता नहीं, इसलिए वे आपको वज़न कम बताया जा रहा है। और ये जानवर जो भी है, आप ये कि दूसरा है, ये भी फॉर सेल है। ये शिरोही है मुंडे में। इसका भी हाइट इसकी 36 की कन्फर्म ही है। 36, 37, 36, 35, 36 आप पकड़ के चलिए। इसका भी बड़ा 4 दांत है। ये दोनों ब्रीडिंग बकरे हैं। ये फॉर सेल है। इसका भी वेट 55 to 60 kgs होंगे। ये दोनों की जोड़ी है 50,000 की, फॉर सेल। नागपुर में ऑल ओवर इंडिया ट्रांसपोर्ट हो जाएंगे।